उन लोगों को टैग करिए कि जो बहुत गुस्सा करते हैं। और आपको अगर टैग किया गया है इस वीडियो में आपके किसी प्यारे ने, तो उस पे ऑफेंडेड मत होइए, उसको मत बताइए कि क्या मैं गुस्सा करता हूँ, बल्कि इस चीज़ को समझने की कोशिश करिए कि ईगो, एटीट्यूड, घमंड, ये सब खराटों की तरह है। आपको नहीं सुनाई देते पर सबको सुनाई देते हैं। तो क्या आप खराटे लेते हैं? प्लीज़ चेक इट।